हेलो गाइस, तो आज हम लोग डॉक्टर सेट लाए हैं। तो हम आज उसको अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको उसका मतलब बताएंगे भी। तो हाँ, ये अब हम लोग चलते हैं अनबॉक्सिंग करने। तो सबसे पहले देखिए, ये सैनिटाइज़र है और ये कॉटन है। तो इसमें से तो सैनिटाइज़र और कॉटन जब मिक्स करेंगे। और ये पाउडर है और ये है आइस ड्रॉप। और ये पर्स है जिसमें मनी रखने के लिए। और ये मेडिसिन्स हैं और ये भी मेडिसिन्स हैं। और यहाँ पे देखिए, एक बेबी रब मेडिसिन्स हैं। और ये देखिए, इसके अंदर मेडिसिन